सूखी खांसी से परेशान हैं तो करें या रामबाण उपाय। मौसम बदलते ही सूखी खांसी व जुकाम सबको परेशान करने लगता है, जिसकी वजह से कई बार व्यक्ति को पूरे पेट व पसलियों में खांसते खांसते दर्द होने लगता है। ऐसे में अगर आप इस उपाय को करेंगे तो आपको सूखी खांसी में आराम मिलेगा। इसके लिए आपको करना क्या है दोस्तों, 2 चम्मच शहद को 1 गिलास गुनगुने गर्म पानी में डाल के पीना है और इसका नियमित रूप से सेवन करना है। ऐसा करने से आपको सूखी खांसी में काफ़ी हद तक निजात मिलेगा।